एक छोटा सा गांव था, कच्ची गलियां, मिट्टी की सोंधी महक, और उन्हीं गलियों बसती थी मेरी छोटी सी दुनिया। उस दुनिया के बीच एक हाथ हमेशा मेरा हाथ थामे रहता था। वो हाथ था मेरी माँ का। मैं छोटा था, पर जब माँ साथ होती मुझे लगता पूरा गांव मेरा है। दिन भर खेलना, धूल उड़ाना, दोस्तों से हंसना, झगड़ना, फिर हंस पड़ना, यही मेरी जीत थी, यही मेरी शरारत। पेड़ों पर चढ़ना तो जैसे मेरा हुनर था। ऊपर से नीचे देखकर मैं खुद को बहुत बड़ा समझता था। मुझे क्या पता था असली ऊंचाई तो किसी और की थी। शाम होते ही मैं उसी हालत में घर लौटता, कपड़े मिट्टी से भरे, चेहरे पर पसीना, आंखों में जीत की चमक। और दरवाजे पर खड़ी होती मेरी माँ। वो मुझे ऊपर से नीचे तक देखती और फिर वही परिचित आवाज, फिर से मिट्टी में लथपथ, क्या तुम्हें आराम से खेलना नहीं आता? मैं चुप से लुकाए खड़ा रहता, पर अगले ही पल वही माँ अपने आंचल से मेरा चेहरा साफ करती। डांट में भी प्यार घुला होता था। उस आंचल में अजीब सी जादुई ताकत थी, जो धूल भी साफ करती थी और मेरा डर भी। तब समझ नहीं आता था, पर आज जानता हूँ, माँ का आंचल सिर्फ कपड़ा नहीं था, वो मेरा पहला आसमान था। एक दिन मैं हमेशा की तरह तेज दौड़ रहा था, हवा को पीछे छोड़ देने की कोशिश में, और फिर एक पल में सब बदल गया। पाँव फिसला, जमीन करीब आई और मैं जोर से गिर पड़ा, घुटना छिल गया था। हल्का सा खून, पर दर्द उससे कहीं ज्यादा। मैं रोता हुआ घर की ओर भागा। हर कदम के साथ एक ही शब्द मेरे होठों पर था, माँ। घर के आंगन में काम करती माँ ने मेरी आवाज सुनी। उस एक पुकार में शायद उसे मेरा सारा दर्द सुनाई दे गया। वो दौड़ पड़ी, साड़ी का पल्लू हवा में लहराता हुआ पहले मेरे घुटने को देखा, फिर मेरे आंसुओं को हल्की सख्ती से बोली, कहा था ना दौड़ो मत। पर उसकी आवाज में डांट से ज्यादा चिंता थी। वो मेरे पास बैठी, मुझे अपनी ओर खींचा। बस अब रोना बंद, मैं हूं ना। उसने अपना आंचल खोला और धीरे से मेरे घुटने का खून साफ किया। उसकी उंगलियां कांप रही थीं, पर चेहरे पर अजीब सी शांति थी। उस पल मुझे लगा उसके पल्लू में सचमुच कोई दवा है। फिर उसने धीरे से फूंक मारी, जैसे अपनी सांस में मेरी पीड़ा खींच लेना चाहती हो। दर्द कम हुआ या नहीं पता नहीं, पर उसके बाद मैंने खुद को उसकी गोद में पाया। उसकी धड़कनों की लय मेरे आंसुओं से ज्यादा तेज थी। तब समझ नहीं पाया था, पर आज जानता हूँ, माँ का आंचल सिर्फ कपड़ा नहीं, चलती फिरती मरहम था। एक ऐसा घर जहाँ स्कूल का पहला दिन मेरे लिए उत्साह नहीं, डर लेकर आया था। नई जगह, अनजाने चेहरे और दिल की धड़कन पहले से थोड़ी तेज। क्लास में बैठते ही सब कुछ आसान नहीं हुआ। जब मैम ने मेरी छोटी सी गलती पर डांटा तो मेरी आवाज भीतर ही कहीं दब गई। आंखों में आंसू थे और आत्मविश्वास धीरे से टूट गया। स्कूल की घंटी बजी और मैं चुपचाप घर की ओर चल पड़ा। हर कदम भारी था, जैसे पैरों में मिट्टी नहीं, शर्म और डर बंधा हो। घर पहुंचते ही मैं माँ के पास गया, आंखें भरी हुई, आवाज कांपती हुई, माँ मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। मेरे शब्द छोटे थे, पर डर बहुत बड़ा। माँ ने मुझे पास बैठाया, मेरे आंसू अपने पल्लू से पोंछे, धीरे से बोली, डर वहीं खत्म होता है जहाँ हिम्मत शुरू होती है। तू मेरा बेटा है, तू हारने के लिए नहीं बना। उसने अपना आंचल मेरे कंधों पर फैला दिया, और उस पल मुझे लगा जैसे दुनिया का हर डर उस कपड़े की सिलवटों में कहीं छुप गया। उस दिन मैंने सीखा, माँ का आंचल सिर्फ दुलार नहीं देता, वो हिम्मत भी देता है। और जब माँ साथ हो तो कोई डर बड़ा नहीं रहता। एक रात अचानक मेरा शरीर तपने लगा, सांसें भारी, माथा गर्म और आंखें थकी हुई। मुझे बस इतना याद है कि मैं बेचैन था और माँ मेरे पास थी। वो पूरी रात मेरे सिरहाने बैठी रही। ना उसके चेहरे पर थकान का सवाल, ना उसकी आंखों में डर का इजहार, बस एक खामोश चिंता जो उसकी हर सांस में छुपी थी। कभी मेरे माथे पर गीली पट्टी रखती, तो कभी उसे बदल देती। उसकी उंगलियां हल्की सी कांपती थीं, पर हाथों की नरमी में अजीब सा सुकून था। फिर उसने हाथ जोड़ लिए, दिए की हल्की रोशनी में उसका चेहरा चमक रहा था। धीरे से बोली, हे भगवान, मेरे बच्चे को ठीक कर दो, इसकी तकलीफ मुझ पर लो। आधी नींद में मैंने आंखें खोली, आवाज कमजोर थी, माँ तुम यहीं हो ना? उसने तुरंत मेरा हाथ पकड़ लिया। हाँ बेटा, मैं कहीं नहीं जा रही। उसकी आवाज में ऐसा विश्वास था कि मेरा डर उसी पल छोटा हो गया। धीरे धीरे मेरी सांसें शांत होने लगी और मैं फिर से नींद में खो गया। सुबह की हल्की किरण कमरे में आई। माथा अब ठंडा था, बुखार उतर चुका था। मैं ठीक था, पूरी तरह ठीक। माँ की आंखें रात भर जागने से भरी हुई थी, पर उसके चेहरे पर ऐसा सुकून था जैसे उसने कोई जंग जीती हो। उस रात मैंने जाना, माँ का आंचल सिर्फ छांव नहीं देता, वो जिंदगी भी लौटा देता है। कभी मोहल्ले का एक बड़ा लड़का मुझे यूं ही डरा दिया करता था। उसकी आवाज ऊंची थी और मैं बस छोटा सा। उस पल दिल की धड़कन तेज हो जाती थी, पैर जैसे जमीन पर टिकते ही नहीं थे। लेकिन फिर मुझे एक रास्ता हमेशा याद रहता था। मैं भागकर माँ के पीछे छिप जाता था, उसके पलू को पकड़ते ही जैसे डर का आकार छोटा हो जाता था। माँ की आवाज नरम थी, पर उसमें अजीब सी ताकत थी। मेरे बच्चे को कुछ मत कहना, बस इतना कहना ही काफी था। उसकी आंखों में डर नहीं, यकीन था। फिर वो मेरी तरफ मुड़ती और धीमे से कहती, डरना नहीं, जब तक मैं हूं कोई तुझे कुछ नहीं कहेगा। फिर मैं उसके साथ आराम से घर की ओर चल पड़ता। अब कदम हल्के थे, दिल शांत था। उसकी पीठ के पीछे खड़े होकर मुझे लगता था मैं दुनिया का सबसे सुरक्षित इंसान हूँ। समय बीत गया, पर वो गांव नहीं बदला। वही कच्ची सड़क, वही मिट्टी की खुशबू, वही आम का पेड़, बस चलने वाले कदम बदल गए। कभी जो नंगे पांव इन्हीं राहों पर दौड़ता था,
आज वही कदम संभल कर चलते हैं। बचपन की शरारतें पीछे रह गई, जिम्मेदारियां आगे खड़ी हैं। मैं बड़ा हो गया हूँ, पर कुछ यादें अब भी छोटी ही हैं। माँ भी अब पहले जैसी नहीं रही। चेहरे पर हल्की लकीरें हैं, आंखों के किनारों पर थकान की छाया, पर मुस्कान वही है, और उस मुस्कान में वही पुराना सुकून। अब मैं उसके पास बैठता हूँ तो लगता है समय भले ही आगे बढ़ गया हो, पर हमारा रिश्ता यहीं ठहरा हुआ है। उसका हाथ जब मेरे सिर पर आता है तो मैं फिर वही छोटा बच्चा बन जाता हूँ। अब राहें लंबी हैं, उम्र भी बदल चुकी है, पर आज जब हम साथ चलते हैं तो लगता है मैं नहीं, वो मुझे सहारा दे रही है, और मैं उसे। शायद यही जिंदगी का सच है। बचपन